फैक्ट नंबर 1, आसमान से गिरने वाली बिजली 10 करोड़ वाट की होती है। फैक्ट नंबर 2, रविवार की छुट्टी सन 1843 से आरंभ हुई। फैक्ट नंबर 3, दुनिया भर में रोज 120 करोड़ मैगी की पैकेट खाए जाते हैं। आप इस वीडियो को देखने में जितना समय लगाया है, इस दौरान करीब 2000 पैकेट खोले जा चुके होंगे। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है केले का बीज केले के फल में नहीं बल्कि केले के पेड़ में पाया जाता है। फैक्ट नंबर 5, क्या आपको पता है ट्विटर के लोगो में आप जिस पक्षी को देखते हैं उसका नाम लेरी है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।